क्लासरूम, गूगल क्लासरूम में मैंने कुछ स्टडी मटेरियल पोस्ट किया था, याद है आपको? सो इन दैट पीडीएफ यू विल बी एबल टू सी ऑल द इंफॉर्मेशन ऑफ द टॉपिक्स इन आवर सिलेबस। तो आप हमारे सिलेबस में जो जो टॉपिक्स है वो सारे टॉपिक्स वो एक ही पीडीएफ फाइल में एक लिंक के फॉर्मेट में आपको दिए गए हैं। तो उसमें बहुत सारे प्रेजेंटेशंस है और वो प्रेजेंटेशंस में वो टॉपिक से रिलेटेड इंफॉर्मेशन है जो आप एज अ स्टडी मटेरियल यूज कर सकते हो। ओके, सो आई होप द दिस पर्टिकुलर कंसेप्ट इज क्लियर टू यू एंड वी आर मूविंग अहेड विद द टुडेज टॉपिक। वी आर स्टार्टिंग विद द चैप्टर नंबर 2, दैट इज इंडक्शन एसी मोटर। एंड इन एसी मोटर वी आर फर्स्ट गोइंग टू लर्न अबाउट द थ्री फेज इंडक्शन मोटर। ओके, नो व्हाई थ्री फेज इंडक्शन मोटर इज कंसिडर्ड टू बी एज अ फर्स्ट टॉपिक ऑफ द टुडेज लेक्चर, बिकॉज when we talk about the induction motor, the principle is very common, you can say, or the name itself suggests the information, that is induction motor. Now what is the meaning of the word induction? So induction is nothing but, let me know this audio is perfect for you. Am I audible to you? No sir, awaaz thoda kam ho gayi pehle, clear tha. Just type in the chat box if you are able to. Or echo aa raha hai, is there echo? सो आगे बढ़ते हैं। सो टॉपिक आज का क्लियर हुआ आपको? क्या हम लोग आज पढ़ने वाले हैं? व्हाई देयर आर ओनली 20 स्टूडेंट्स? We have some 52 students, right? But out of 52, only 20 are there. Tell your other students, other friends to join. Okay. So now, what is the working principle and construction of this three-phase induction motor? That is what we are going to start today. So basically, three-phase current, three-phase voltage is what powers this three-phase induction motor. And it has a very true, main component, stator and rotor. Now, for every motor, it is a very common, parts, that is stator winding and rotor winding. But the interesting part here is, for the rotor, we have two types of rotor. One is the cylindrical rotor and one is a cage type rotor. Now, what do you mean by cage type rotor? It was a very interesting story to know about the induction motor, okay? And how this squirrel cage rotor is come into the picture and what is the story behind it, that we are going to learn today. So just type ready in the chat box if you are ready to start the session, to learn the session. Okay, aage badhte. So are you all ready? Should we start? Okay, so the working principle of an induction motor is as I already said, it as per its name, induction. Now, what do you mean by induction? See what happens when there is a magnetic field and there is a conductor, electrical conductor, and that electrical conductor is placed in the magnetic field. Then that conductor is experiencing a force. Apart from force, that conductor is also experiencing that there is a induced EMF. What is the word? Induced EMF. And in the induction motor, same thing happen, that because of the magnetic field, there is a induced EMF, and that induced EMF is causing a current to flow. And that current is nothing but causing another magnetic field, which will interact with the original magnetic field, and there is a production of torque, or we can say the torque is produced. Now, after listening these words, you feel confused, right? आपको लगेगा क्या बोल रहे हैं सर ये, पहले मैग्नेटिक फील्ड आता है, फिर ईएमएफ इंड्यूस होता है, फिर उसके बाद करंट फ्लो होता है, फिर वापस मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है, और फिर उसके बाद वो मैग्नेटिक फील्ड जो पुराना मैग्नेटिक फील्ड है उसके साथ इंटरैक्शन करता है, और फिर मैग्नेटिक टॉर्क जो है, मैकेनिकल टॉर्क जो है, वो प्रोड्यूस होता है। तो कितने लोगों को ये कन्फ्यूजिंग लगा अभी तक? जस्ट Raise your hand in the Google Meet.
Yes, there is a button option for raise your hand. आपको सबको ये confusing लगा, right? Okay. तो इसको हम थोड़ा आसान बनाते हैं. Okay? तो इसको आसान बनाने के लिए मुझे चाहिए diagram. So now this diagram is available here. Now what happened? To understand this, now you can lower your hand. To understand this, first we have to understand rotating magnetic field. What is the word? Rotating magnetic field. Now when we talk about this term called as rotating magnetic field, first understand this concept is applicable only for the three-phase or multi-phase system. Okay, three-phase or multi-phase system. Now if you have only single phase, this phenomena is not going to work. Okay, agar single phase ki hum baat kar rahe hai to ye jo phenomena hum discuss kar rahe hai, rotating magnetic field, ye possible nahi hai. Okay, this term is not valid if we are considering the single phase system. Now why? Let's see. Now you can see in the image which I am going to share with you. Let me know if that image is visible to you. Okay, otherwise it will be a very low. Okay, so it is a high resolution image. Okay, can you see this now? Okay, now just imagine there are three colors. Can you see the three colors in the image? Yes. Okay, so these three colors are for red, matlab B jo hai wo, then you have blue color and then you have green color. Okay, so ye teeno jo color hai wo ek magnetic winding को represent कर रहे हैं यहाँ पे. So you have winding A, you have winding B and you have winding C. जैसे जैसे आपको मैं बता रहा हूँ वो अगर समझ में आ रहा है ना तो just type yes in the chat box. Okay. For example यहाँ पे एक winding है ये blue color का, इसको नाम दिया है A, ये B winding और ये C winding. ये A, B एंड C वाइंडिंग ये हमारे थ्री फेज सप्लाई से क्या है, कनेक्टेड है. थ्री फेज सप्लाई यहाँ पे वेव फॉर्म में दिखाया गया है. ओके, इन द वेव फॉर्म यू कैन सी द A, B एंड C आर द डिफरेंट करंट्स फ्लोइंग फ्रॉम थ्री डिफरेंट फेज वायर्स और थ्री डिफरेंट फेजेस यू कैन से. नाउ एज यू सी इन द वेव फॉर्म, डू यू थिंक दैट A, B एंड C are overlapping each other? Yes or no? Just no. Type in the chat box. No, yes, Rohit, they are not overlapping. So they are intersecting, they are crossing. So tino ka value kabhi bhi ek jaisa nahi hai. Tino ka value kabhi bhi ek moment pe same nahi hai. So tino ka value same hone ke liye alag alag moments hai wahan pe. Jaise ki agar humne isko degrees mein या एंगल में डिवाइड किया तो फर्स्ट इज जीरो डिग्रीज. जीरो डिग्री पे हमारा रेड एंड ग्रीन जो है वो जैसे नीचे दिखाया गया है उसके हिसाब से है, दोनों 50-50 है. और ब्लू जो है वो जीरो है. ओके, उसके बाद सेकंड 30 डिग्रीज पे आते हैं. 30 डिग्री पे क्या है, ए एंड सी. ए एंड सी, द ए वेव फॉर्म वाला जो करंट है और सी वेव फॉर्म वाला जो करंट है, ये दोनों क्या हो रहे हैं, पॉजिटिव में है वो और हाफ है. ओके, पॉजिटिव में है. इतना क्लियर हुआ आपको, यस और नो? ओके, सो ए का पोजीशन देखिए आप, 30 डिग्री. इसको 30 डिग्री अगर इसको आप ड्रॉ करेंगे तो एक कंप्लीट साइकिल जो है ए का, ए साइकिल जो है वो आपका, ए साइकिल जो है आपका ये जीरो से चालू होता है एंड देन इट vanishes at 360. तो हाफ साइकिल का मतलब क्या है, जीरो से लेके 180. ओके, इतना समझ में आया? ये तो जीरो से लेके 180, तो इसका आधा कितना हो जाएगा, जीरो से लेके 90. तो ये डॉटेड लाइन है वो रिप्रेजेंट कर रही है 90 डिग्रीज को. तो 90 डिग्री में क्या रहेगा, आपका ए जो है वो मैक्सिमम रहेगा, बी एंड सी जो है, बी एंड सी वेव फॉर्म ये जो है निगेटिव में हाफ ऑफ रहेंगे. ओके,
ये केस में 60 डिग्री के केस में क्या हो रहा है, जो ग्रीन वाला है सी वेवफॉर्म उसका वैल्यू जीरो है, ए का वैल्यू पॉजिटिव साइड में है और बी का वैल्यू निगेटिव साइड में है. ओके सो इस प्रकार से ये जो ए बी एंड सी है ये उसके मैक्सिमम वैल्यू को तभी पहुंचते हैं जब भी उनका वो समय आता है 90 डिग्री आता है, फिर उसके बाद 90 के बाद 120 डिग्री ऐड करो 90 में, 90 प्लस 120 कितना होता है टेल मी, 210. यस अतुल 210 डिग्रीज. 210 डिग्री पे आपका बी फेज जो है वो मैक्सिमम वैल्यू पे है, पॉजिटिव मैक्सिमम वैल्यू, और सी कब रहेगा 210 प्लस 120, इट विल बी एट रफली 330 डिग्रीज. ओके सो 330 डिग्री पे क्या है आपका सी जो है उसका वेवफॉर्म मैक्सिमम पे है. नाउ द मीनिंग ऑफ दिस वेवफॉर्म हैविंग अ मैक्सिमम वैल्यू इज कॉल्ड एज और इट इज कंसिडर्ड एज देयर विल बी अ हाईएस्ट वैल्यू ऑफ मैग्नेटिक फील्ड क्रिएटेड बाय दिस वेवफॉर्म. ओके ये वेवफॉर्म से आपको मैक्सिमम अमाउंट ऑफ करंट, मैक्सिमम अमाउंट ऑफ जो मैग्नेटिक फील्ड है मोटर में वो क्रिएट होगा. बट ये जो मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होगा इट इज नॉट हैविंग एनी टाइमिंग अपार्ट फ्रॉम दिस 90 डिग्री 210 डिग्री एंड 330 डिग्री अपार्ट फ्रॉम देयर फिजिकल स्पेस. ये इनका फिजिकल स्पेस है रोटर में. ये अगर आपका जनरली रोटर है या स्टेटर है सर्कुलर में, सर्कुलर में दिख रहा है आपको, तो ए बी एंड सी आर फिजिकली चेंज फ्रॉम 120 डिग्रीज ऑफ डिस्टेंस और 120 डिग्रीज ऑफ देयर एंगल. ओके इतना समझ में आया क्या आपको, यस और नो? ओके नाउ दिस पर्टिकुलर मैग्नेटिक फील्ड will be having its maximum strength when A का maximum strength कब रहेगा, जब A का value maximum रहेगा. B का magnetic field powerful कब रहेगा, जब B का value maximum रहेगा. और C का value या C का magnetic field strong कब रहेगा, जब C maximum value पे है. इतना clear हुआ आपको? Okay now this particular A B C in the real world is considered as three phases R, Y and B. R, Y, B जो phases हम बोलते हैं वो ये आपके A, B, C जो है वो है. Okay? Now, this particular concept can also be, you know, explained in this way. Just you have to give me the answer. How many of you are traveling by the train? Me, sir. I'm traveling by train, sir. Just type in the chat box. I will communicating with you on the chat box. Okay. Yes. So some students are traveling by the train. Have you ever seen that in the train there is one indicator which says Agla station Vidya Vihar? How many of you seen that? Have you seen that Agla station Vidya Vihar? Yes, sab log ne dekha hai, aisa lag raha hai mujhe. Okay, Raju ne bhi dekha hai, Rakesh ne bhi dekha hai. Okay, so do you think ki uske andar jo LED hai wo ek jagah se dusre jagah jate hai, khud travel karte hai right se leke left tak ya left se leke right tak, ऐसे जाते हैं वो खुद एलईडी उठ के, या कन्वेयर बेल्ट लगाया है वहां पे, ऐसा कुछ है? सो व्हाट इट इज, वहां पे क्या होता है? या रोहित से इट जस्ट ऑन एंड ऑफ. तो जब वो अगला स्टेशन विद्या विहार का वर्ड दिखाना होता है तो वो उस पैटर्न में ऑन हो जाते हैं, और जैसे ही उसको राइट साइड में जाना है या लेफ्ट साइड में जाना है वो लाइट को, वो लेफ्ट साइड का लाइट जो है वो चालू होता है लेफ्ट साइड का, और राइट साइड का जो लाइट है वो बंद हो जाता है. समझ में आया मैं आपको क्या कहना चाहता हूं? और सेम इसी तरह से हमारे मोटर में ए बी और सी ये ऐसे तीन वाइंडिंग के पोजीशन है जहां पे इलेक्ट्रोमैग्नेट लगाए है इन द फॉर्म ऑफ स्टेटर वाइंडिंग, एंड दिस स्टेटर वाइंडिंग इज कनेक्टेड विद द
three-phase supply, which is changing its value from positive half cycle to negative half cycle after 120 degrees. After 120 degrees. Itna clear hua aapko? Now, as you seen that there is a moving lights in the railway train. Similarly, here you can use that concept to understand rotating magnetic field. Now, this magnetic field will look like that magnets are actually moving in a clockwise direction with the speed equal to the speed of that waveform. Which waveform? This three-phase supply ka waveform. And this three-phase supply ka jo waveform hai, ye waveform aapke 50 hertz frequency ke according, 50 hertz frequency ke according kya hota hai? Rotate hota hai, move hota hai. तो एक बार आपको ऐसा लगेगा कि एक सेकंड में 50 टाइम्स इन वन सेकंड 50 टाइम्स द मैग्नेटिक फील्ड एज इट्स रोटेशन इन वन सेकंड 50 टाइम्स देयर इज अ रोटेशन ओके दैट इज व्हाट यू विल फील इफ द सप्लाई दिस थ्री फेज सप्लाई इज ऑफ द 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी व्हाट इज द वर्ड 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी ओके इतना क्लियर हुआ आपको ओके मूविंग टू द वर्किंग प्रिंसिपल ऑफ दिस थ्री फेज इंडक्शन मोटर नाउ यू अंडरस्टूड दैट देयर इज अ रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड नाउ वी आर कीपिंग अ कंडक्टर इनसाइड द रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड दैट इज द स्टेटर वाइंडिंग्स क्रिएट अ रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड बाय विच द रोटर एक्सपीरियंसेस अ फोर्स एंड द मोटर स्टार्ट्स नाउ You might have one question in your mind that how this rotor will experience a force, how this rotor will experience the force. Okay, the answer to this is now you can see at the right hand side there is a rotor, and on rotor you see there is a rotor core and there is a rotor winding. Can you see this rotor core and rotor winding? Just type rotor in the chat box if you are able to see this rotor core and rotor winding. Just type rotor in the chat box. Yes, so we have some rotors here. Okay, so in rotor we have this winding, rotor winding, and now that rotor winding is placed inside the stator. Can you see the stator here? Yahan pe jo outside mein jo hai winding. That is a stator, and this rotor is placed inside the stator winding. Now, the stator winding is like this stator winding is creating a rotating magnetic field. Okay, and that rotating magnetic field is now intercepted by the rotor conductor. You can see here the rotor conductors or the rotor winding. Now, because the magnetic field is rotating, magnetic field is rotating, and the rotor conductors are stationary inside that magnetic field, then there is a relative motion between the magnetic field and the rotor conductor. Can you just note down this point? Magnetic field, relative magnetic field or relative movement between the magnetic field and rotor conductor. Now, because of this rotor conductor experiencing the movement of magnetic field, or we can say relative movement of the magnetic field, they are inducing an EMF. They are inducing an EMF in the rotor circuit. Now, the interesting part is the rotor of our three-phase induction motor is short-circuited. Is short-circuited, and because it is short-circuited with the help of end rings, the EMF which is just induced. EMF matlab kya? Voltage. Okay. जो वोल्टेज आपका अभी अभी इंड्यूस हुआ है वो कंडक्टर में वो शॉर्ट सर्किटेड रोटर वाइंडिंग होने की वजह से
वहां पर करंट फ्लो होता है. ओके, नाउ यू हैव अ वोल्टेज इन द बैटरी. आपके पास एक बैटरी का सेल है और वो सेल, समझो आपके पास छोटा बैटरी का सेल है और उसमें वोल्टेज है, ईएमएफ है, और अगर आपने उसको शॉर्ट सर्किट कर दिया तो क्या होगा? जिस वायर से आप शॉर्ट सर्किट कर रहे हो उस वायर से करंट फ्लो होना चालू हो जाएगा, उस वायर से करंट फ्लो होना चालू हो जाएगा. अभी ये करंट जो फ्लो होने वाला है उसके लिए वो रोटर वाइंडिंग के अलावा दूसरा कोई ऑप्शन है नहीं हमारे पास. सो दैट रोटर कंडक्टर विल नाउ हैव द फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स थ्रू इट. द वाइंडिंग इज हैविंग अ करंट फ्लोइंग थ्रू दैट वाइंडिंग एंड बिकॉज दैट वाइंडिंग इज अराउंड द रोटर कोर. व्हाट इज द वर्ड? रोटर कोर. एंड बिकॉज ऑफ दैट द रोटर कोर एंड द वाइंडिंग सराउंडिंग इट कैरीज द करंट. इट विल जनरेट अ मैग्नेटिक फील्ड. नाउ एज यू नो हाउ दिस मैग्नेटिक फील्ड इज जनरेटेड, ओनली बिकॉज ऑफ द इंड्यूस्ड ईएमएफ इन द रोटर सर्किट. एंड हु इज रिस्पॉन्सिबल फॉर इंड्यूसिंग एन ईएमएफ इन द रोटर वाइंडिंग? डेफिनेटली योर स्टेटर वाइंडिंग, राइट? जो स्टेटर वाइंडिंग से मैग्नेटिक फील्ड बना, वो स्टेटर वाइंडिंग से बना हुआ मैग्नेटिक फील्ड जो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड था, बिकॉज इट इज अ थ्री फेज इंडक्शन मोटर, इट इज इंटरैक्टिंग विद द रोटर कंडक्टर्स. रोटर कंडक्टर्स आर इंड्यूसिंग ईएमएफ इनसाइड इट. नाउ रोटर कंडक्टर्स आर ऑलरेडी शॉर्ट सर्किटेड इन द थ्री फेज इंडक्शन मोटर. समटाइम्स इट इज इंटरनली, समटाइम्स इट इज एक्सटर्नली शॉर्ट सर्किटेड. देन the current starts flowing through the rotor winding which was not there earlier, and because of that current there is another magnetic field generated at the rotor. So rotor pe ek aur magnetic field produce ho gaya. Stator ka apna pehle se hi magnetic field tha. And now you know if we have two magnets, okay, and these two magnets are having the same polarity, what will happen? It will ripple. And if they have the different polarity or the opposite polarity, it will attract each other, right? Now ye attraction or repulsion kya hai? They are just mechanical forces. One is acting inside and one is acting outside, okay? Now this particular forces, mechanical forces, are generated and they are acted on the rotor conductor. Where they are getting acted, where they are showing their action? On the rotor conductor. And because they are operating that particular or they are giving that force on the rotor conductors, the rotor will experience the torque, rotor will experience the magnetic field creating the force on it to rotate. And this is how your induction motor starts rotating. Idhar tak clear hua sabko? I hope so. Just type yes in the chat box if you understood the concept. Okay, samajh mein aaya sabko? Okay, good, good, great. So let's see some very basic definition. Electrical machine that converts electrical energy into mechanical energy. Most electric motors are operating through the interaction between the motor's magnetic field, electric current, wire winding, generating force. So ye sari cheeze jo hai wo important hai. Moving ahead with this, agar hum dekhte hai uske components, for DC motor there are some components given here except the commutator. Most of the components are common for both, that is bearing, shaft, end bracket, frame, stator. Okay, now what happens inside the motor? So we have stator magnetic field, we have rotor coil. Because the current is flowing through this coil, the coil is generating its own magnetic field. This own magnetic field will interact. Ek bar read karo isko, ye document ko.
आई विल बी बैक इन वन मिनट. ओके सो वापस शुरू करते हैं. थ्री फेज इंडक्शन मोटर का काफ़ी बेसिक पार्ट है इस प्रेजेंटेशन में. सो एसी मोटर के कुछ कंपोनेंट्स है यहाँ पे. दिस कंपोनेंट्स आर स्टार्टिंग फ्रॉम ये पीपीटी मैंने आपको शेयर किया है तो आप उसमें से देख लेना. हैव यू गॉट द स्टडी मटेरियल का एक पीडीएफ भेजा है मैंने क्लासरूम में. हैव यू सीन दैट? उसमें सारे लिंक दिए हैं. ओके सो कमिंग बैक टू द थ्री फेज इंडक्शन मोटर. सो जो हम बात कर रहे थे कि हमारा ओके जस्ट कैन एनीवन रीड आउट दिस फॉर मी. कौन रीड कर रहा है? हाँ प्राची रीड करो. स्क्रीन पे दिया है ना वर्किंग, उसको जोर से रीड करो अनम्यूट करके. The induction motor starts when three-phase AC current is supplied to it. The stator winding which contains this current produces a rotating magnetic field due to which the stationary rotor initial position starts cutting the line of flux, starting the rotation of the rotor. As the speed of the rotating magnetic field increases with increase in the current supplied, the speed of the motor also increases. Now this is where we are जनरेटिंग दिस रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड. ये स्टेटर है और स्टेटर में आपका जो रोटर जो है वो इसके अंदर यहाँ पे एक्सपीरियंस करता है ये मैग्नेटिक फील्ड को. एंड देन जैसे मैंने आपको एक्सप्लेन किया इट विल जनरेट इट्स ओन मैग्नेटिक फील्ड एंड दैट मैग्नेटिक फील्ड विल इंटरैक्ट विद दिस स्टेटर मैग्नेटिक फील्ड एंड इट विल स्टार्ट रोटेटिंग. नाउ द पॉइंट हियर इज जब ये ऐसा होता है तो अभी मैंने आपको बताया कि यू जस्ट स्टैंड अप. जहाँ पर भी आप हो, बैठे हो, कोच पे हो, टेबल पे हो, कुर्सी पे हो, आप जस्ट खड़े हो जाइए. एवरीवन जस्ट स्टैंड अप. सब लोग खड़े हो गए. एवरीवन यस सर. यस ओके नाउ सिट डाउन एवरीवन. नाउ जैसे ही मैंने आपको बताया यू स्टैंड अप, क्या आपको उसी समय आप स्टैंड अप हो गए क्या या उसी समय आप सिट डाउन हो गए क्या? नहीं. तो मैंने बताने के बाद थोड़ा देर आपको आपके तक वो मैसेज पहुंचने को गया, उसके बाद आपने थोड़ा सोचा उसके बारे में एंड उसके बाद आप खड़े रहे या वो एक्शन लिया बेसिकली. तो सेम थिंग हैपन इन योर मोटर. तो स्टेटर वाइंडिंग जो है वो पहले मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है और फिर थोड़ी देर बाद, थोड़ी क्या और थोड़ी ज्यादा देर बाद आपका जो रोटर है उसको मैग्नेटिक फील्ड उसमें प्रोड्यूस होता है एंड देन इट स्टार्ट्स द टॉर्क या जो भी आप बोलेंगे उसको मैग्नेटिक फोर्स. ओके वो उसके बाद वो शुरू होता है. इसका मतलब कि अगर हमारा रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड जो हमारा स्टेटर बनाता है वो बनाते वक्त ये घूमता है सिंक्रोनस स्पीड से. तो एक वर्ड मैंने आपको एक और दिया सिंक्रोनस स्पीड. सिंक्रोनस स्पीड जो है वो आप क्या कीजिए ये वर्ड आपके इसमें लिख लीजिए. ठीक है. सो सिंक्रोनस स्पीड इज नथिंग बट जो आपका पावर फ्रीक्वेंसी है वो पावर फ्रीक्वेंसी के अकॉर्डिंग आपको कितना वो स्पीड से रोटेट करता है रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड तो उसको बोलते हैं सिंक्रोनस स्पीड. तो सब लोग अपने अपने नोटबुक में सिंक्रोनस स्पीड लिख लीजिए ये वर्ड. एंड उसका जो सिंक्रोनस स्पीड जो है ns इज इक्वल टू उसका डेफिनेशन उसका ये भी लिख लीजिए फॉर्मूला भी लिख लीजिए. इज इट विजिबल टू यू नाउ? यस सर. ओके तो ये आपके नोटबुक में लिख लीजिए ns इज अ सिंक्रोनस स्पीड. ns इज इक्वल टू 120 F upon P. Now F is a frequency and P is a number of poles. Now what do you mean by number of poles? Number of phases. Number of poles is like जो हमने previous diagram में देखा था ABC, ABC अलग अलग blue color में दो जगह पे था ना, is called as a poles. जहाँ पे magnetic polarity जो होता है north and south वो create होता है. तो तीन winding के कितने polarity रहेंगे? Every magnet will always have two polarity. बराबर ना, नॉर्थ एंड साउथ. सिर्फ नॉर्थ पोल है मैग्नेट, ऐसा कोई है क्या मैग्नेट? नहीं है. नॉर्थ के साथ वो साउथ जो है वो जुड़ा ही रहेगा.
So we are having the pole pair. So total number of pairs will always a even value. Two poles rahenge, four poles rahenge, six poles rahenge, and this value will come for our two pole machine is in the form of if frequency is 50 pi 0 and p is 2, what will be the value of synchronous speed? Just calculate and tell me. Inputs kya hai aapke liye? P is equal to 2 and f is equal to 50. Synchronous speed calculate karke batao. Formula aapke saath hai, numerical ka value diya hai. P is equal to 2 and f is equal to 50. So jisko multiplication and division acche se karne ko aata hai, wo 3000 answer dega. Yes, 3000 RPM. Now, this 3000 RPM is the speed, or we can say the rotational speed of the magnetic field. उसके बाद आपका रोटर जो है वो घूमने वाला है और रोटर घूमते घूमते ये मैग्नेटिक फील्ड को कैच करने का कोशिश करने वाला है. What's the word? कैच. ये जो रोटर है ये घूमते घूमते आपके स्टेटर के रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड को कैच करने की कोशिश करने वाला है. पर जैसे ही वो कैच करेगा तो ये मोटर जो है वो रुक जाएगा. मतलब क्या होगा, स्पीड में उसका वेरिएशन आ जाएगा और इसी तरह से आपका ये जो मोटर है वो हमेशा रनिंग कंडीशन में रहेगा. जब तक ये दोनों का स्पीड में डिफरेंस है तब तक आपका मोटर जो है वो चलता रहेगा, वो रुकेगा नहीं. और अगर रुक गया तो डिफरेंस ऑटोमेटिकली क्रिएट होगा. तो ये जो कंसेप्ट है ये डिफरेंस का, उसे कहते हैं स्लिप. व्हाट इज द वर्ड? स्लिप. SLIP. स्लिप. स्लिप ऑफ द इंडक्शन मोटर. नाउ स्लिप ऑफ द इंडक्शन मोटर इज नथिंग बट डिफरेंस इन द एक्चुअल स्पीड. डिफरेंस बिटवीन द एक्चुअल स्पीड ऑफ द रोटर एंड सिंक्रोनस स्पीड ऑफ द मोटर. तो टू पोल के मशीन के लिए हमारा सिंक्रोनस स्पीड कितना है हमें पता चल गया. इट इज अ 3000 RPM टू पोल मशीन. ओके, पोल. ओके. एंड अगर हम बात करेंगे एक्चुअल स्पीड की तो वो है समझो 2950. से फॉर एग्जाम्पल दिस एक्चुअल स्पीड विल ऑलवेज बी लेस देन सिंक्रोनस स्पीड. ये ध्यान में रखो, एक्चुअल स्पीड ऑफ द इंडक्शन मोटर इज ऑलवेज लेस देन द सिंक्रोनस स्पीड ऑफ द सप्लाई और द रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड. एंड जब तक ये डिफरेंस है, जब तक ये डिफरेंस है तब तक आपका इंडक्शन मोटर प्रॉपरली काम करेगा. अभी ये फॉर्मूला आपने लिख लिया है, राइट? राइट डाउन दिस फॉर्मूला ऑल्सो इन योर नोटबुक. स्लीप इज इक्वल टू NS माइनस When you done with the drawing, type done in the chat box. Okay. Now you done with this. Moving ahead with this now. Now we have this data with you, right? क्या है? NS is equal to what? 3000 and N is equal to 2950. Calculate the percentage slip. So 1.66 is a slip. Okay. So now you are in a position to calculate the slip also. Okay, good. So moving ahead with this. So what are the types of induction motor? Types of induction motor are
First is squirrel cage induction motor, and then we have wound type induction motor, or we can say slip ring type induction motor. So this particular diagram you can see here now. Just draw this in your notebook. Induction motor ke types kya hai? First is single phase and next is three phase. Three phase ke types kya hai? Squirrel cage and then is slip ring. Okay. आई होप आपका ये सब लिख के हो गया तो डन करके बोल दो. यू आर डन राइटिंग दिस टाइप्स. ओके, विल गिव यू वन मिनट. ओके, सो लास्ट टाइम हमने क्या क्या देखा था जरा मुझे बताओ. कौन फुल टाइम किसने अटेंड किया था? लास्ट टाइम हमने देखा था पावर सप्लाई के बारे में, राइट? सो पावर सप्लाई, इलेक्ट्रिकल सिस्टम, सिंगल लाइन डायग्राम, ये सब हुआ था. यू कैन अनम्यूट योरसेल्फ एंड टेल मी. फर्स्ट चैप्टर हुआ था, राइट? सेफ्टी टूल्स के बारे में पढ़ा था हमने. यस, फर्स्ट चैप्टर इज डन. ओके, फर्स्ट चैप्टर पूरा हो चुका था, राइट? ओके, देन वी गॉन टू द थर्ड चैप्टर. थर्ड चैप्टर में यूटिलाइजेशन पार्ट में एसी हीटिंग हुआ था, वेल्डिंग भी हुआ था मेरे ख्याल से. वेल्डिंग हुआ था कि नहीं हुआ था? ओके, सो हीटिंग वेल्डिंग ये चैप्टर हो चुका. ड्राइव मेरे ख्याल से पेंडिंग था थोड़ा. ड्राइव बताया था कुछ डिटेल में, नहीं बताया था मेरे ख्याल से. ड्राइव पेंडिंग है, राइट? ये जो पार्ट है 3.2 क्लासिफिकेशन ऑफ ड्राइव, ये थोड़ा पेंडिंग है. हाँ सर, पेंडिंग था. ओके, सो इसमें हमने आज क्या क्या देखा वो देखते हैं. वी सीन द कंस्ट्रक्शन ऑफ थ्री फेज इंडक्शन मोटर, वर्किंग भी देखा. देन स्लिप का जो पार्ट है वो आएगा इसमें. स्लिप कैलकुलेशन का एक पार्ट रहता है, वो है. देन वील सी द टाइप ऑफ स्टार्टर्स. ओके, टाइप्स ऑफ स्टार्टर्स देखेंगे. देन वील सी दिस डिफरेंट टाइप्स ऑफ मोटर्स, मोटर स्पेसिफिकेशन एंड रेटिंग्स. जनरली मोटर स्पेसिफिकेशन एंड रेटिंग ये आपने इसमें देखा होगा. नेम प्लेट ठीक है आपने, नंबर प्लेट नहीं, नेम प्लेट रहता है मोटर का. हैव यू सीन दैट? सो दैट नेम प्लेट इज नथिंग बट योर रेटिंग्स एंड स्पेसिफिकेशन. ओके, तो अभी हम लोग स्टार्टर्स देखते हैं. डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्टार्टर्स यूज्ड इन स्टार्टिंग द इंडक्शन मोटर. अभी जैसे हमने देखा कि मोटर का वर्किंग किस तरह से होता है, तो इसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात यह होती है कि जब आपका मोटर स्टैंड स्टिल कंडीशन में होता है. व्हाट इज द वर्ड? स्टैंड स्टिल. स्टैंड स्टिल कंडीशन में जब आपका मोटर होता है तो उसे स्टैंड स्टिल कंडीशन से लेके आपके रनिंग कंडीशन में लाने के लिए वी रिक्वायर्ड अ लॉट्स ऑफ एनर्जी. अभी जैसे अगर मैंने आपको बताया कि आप क्या कीजिए, आप खड़े हो जाइए और वॉक कीजिए, तो खड़े होकर उठने में, स्टैंड अप होने में आपको ज्यादा एनर्जी लगेगी देन कंपेयरिंग द वॉकिंग. आप वॉक करने के कंपैरिजन में अगर देखेंगे तो आपको स्टैंड अप होने में ज्यादा एनर्जी लगेगी. बिकॉज आप अभी बैठे हुए हो, यू आर सिटिंग राइट नाउ. तो सिमिलरली जो मोटर होता है वो अगर एक बार चालू हो गया, इफ इट इज इन द रनिंग कंडीशन, तो उसे एनर्जी कम लगता है विथ कंपेयर टू एक रुका हुआ जीरो स्पीड पे जो मोटर है उसको उसके नॉर्मल रेटेड स्पीड पे लेके घुमाना. ओके, तो ये करने के लिए यू रिक्वायर्ड मोर एनर्जी. और मोर एनर्जी का सोर्स कौन है अल्टीमेटली? द करंट. द करंट इज द करंट विच इज कमिंग फ्रॉम द सप्लाई इज द अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी, राइट? और अगर एक्स्ट्रा एनर्जी चाहिए तो एक्स्ट्रा करंट भी आएगा. अभी क्या होता है कि जब मोटर आपका जीरो स्पीड पे है, मतलब रुका हुआ है, और वहां से आपका मोटर मैक्सिमम स्पीड पे या रेटेड स्पीड पे आपको लेके जाना है,
तो आपको ये जो रोटर है ये या मोटर हम बोलेंगे उसको, इसके मैक्सिमम करंट की वैल्यू आपके प्रोटेक्शन सर्किट को एक्टिवेट कर सकती है। नाउ व्हाट डू यू मीन बाय प्रोटेक्शन सर्किट? तो आपको फ्यूज के बारे में पता होगा, डू यू नो अबाउट फ्यूज? फ्यूज के बारे में पता है आपको? डू यू माइट बी नोइंग अबाउट एमसीबी, मिनिएचर सर्किट ब्रेकर, आपके घर में लगा हुआ होता है डीपी, या फिर आप उसको एमसीबी बोलते हैं जनरली। तो दीज आर नथिंग बट योर प्रोटेक्शन डिवाइसेस। नाउ हाउ दे प्रोटेक्ट यू? दे प्रोटेक्ट द इलेक्ट्रिकल सर्किट फ्रॉम ओवर करंट। ओके, ओवर करंट होने से क्या करता है वो, मशीन सेफ हो जाता है, उसको वो प्रोटेक्ट करता है ओवर करंट से, ओवरलोड होने से वो बच जाता है। बट अगर हमने देखा कि स्टार्टिंग कंडीशन में बहुत ज्यादा एनर्जी लग रहा है, तो इसका मतलब क्या है कि ये प्रोटेक्शन डिवाइस ये ज्यादा करंट को क्या करेगा, समझ लेगा कि ये ओवर करंट कंडीशन है या फिर फॉल्ट कंडीशन है, और वहां आपका फ्यूज जो है वो जल जाएगा, या फिर आपका जो फ्यूज जो है वो जल जाएगा, या फिर आपका एमसीबी जो है वो ट्रिप हो जाएगा। ओके ओके, नाउ जैसा आपको यहां पे दिख रहा है कि ये वैल्यू को हमें क्या करना है, कंट्रोल करना है। ओके, स्टार्टिंग करंट के वैल्यू को क्या करना है, कंट्रोल करना है, और हमारे मोटर को सेफली स्टार्ट करना है। तो उसके लिए वी रिक्वायर्ड अ स्टार्टर, एंड द बेसिक फंक्शन ऑफ दैट स्टार्टर इज दैट टू रिड्यूस द हेवी स्टार्टिंग करंट, टू रिड्यूस द हेवी स्टार्टिंग करंट। ये जो लिखा है यहाँ पे, दिस इज द बेसिक, यू कैन से बेसिक फंक्शन ऑफ द स्टार्टर इन द इलेक्ट्रिक मोटर। अभी यहाँ पे जो इमेज दिख रहा है दैट इज नॉट वॉट वी आर टॉकिंग अबाउट, ये गलती से यहाँ पे इमेज आ गया है, तो इसको हम सुधार देते हैं। तो ये जो इमेज है बेसिकली ये ऑटोमोबाइल स्टार्टर की है। ऑटोमोबाइल स्टार्टर में क्या होता है, ये टाइप का मोटर इस्तेमाल करते हैं हम, ताकि ऑटोमोबाइल का जो है आपका वो इंजन जो है आईसी इंजन वो स्टार्ट हो सके। बट इलेक्ट्रिकल स्टार्टर मतलब क्या है, ये एक टाइप का डिवाइस है जिसमें करंट जो है वो कम हो जाता है, करंट जो है वो कम हो जाता है स्टार्टिंग कंडीशन में, और वो आपके मोटर को सेफली स्टार्ट करवाता है। ओके, नाउ व्हाट आर द टाइप्स ऑफ द स्टार्टर्स, यू कैन राइट डाउन इन योर नोटबुक, स्टेटर रेजिस्टेंस स्टार्टर, रोटर रेजिस्टेंस स्टार्टर, स्टार डेल्टा स्टार्टर, ऑटो ट्रांसफार्मर स्टार्टर, और इसके अलावा एक होता है, वो होता है DOL, what is the word? DOL, DOL starter, DOL starter मतलब direct online starter, okay? DOL, direct online starter. This is generally used for motors less than 5 kilowatt of capacity, 5 kilowatt या 1 kilowatt range में जितने भी motors है उसको आप ये starter use कर सकते हैं, 1 kilowatt, okay? Now, how it works? Stator resistance starter कैसे काम करता है? Stator resistance starter connected in series with each winding of the stator. Winding के series में एक resistance लगा दो. Resistance series में लगाने से क्या होता है? Answer दो chat box में. If we connect a resistance in series, what happen? Moving ahead, breach का मतलब क्या है राजू? Current reduce, okay, मुजम्मिल काजी, yes current reduce होगा, but कैसे?
सर्किट विल कंप्लीट एंड करंट स्टार्ट्स टू फ्लो. अच्छा देखो क्या होता है कि जब हम किसी भी सर्किट में रेजिस्टेंस को ऐड करते हैं तो जनरली सीरीज कनेक्शन जो होता है रेजिस्टेंस का, लेट मी सर्च दैट फॉर यू. जैसे अभी ये है, मैं आपको शो करता हूँ, जस्ट गिव मी अ मोमेंट. ओके नाउ दिस मे बी यूजफुल फॉर यू. तो देखो अगर ए से लेके बी तक ये इलेक्ट्रॉन्स को जाना है, ए से लेके बी तक करंट को फ्लो करना है, और उसमें पहले इनिशियली R3 ही था, मतलब 6 किलो ओम का रेजिस्टेंस था. तो टोटल ये जो 9 वोल्ट है ना, ये 9 वोल्ट टोटली R3 के अक्रॉस हमें मिल रहे थे. ओके बट जैसे ये रेजिस्टेंस हमने सीरीज में कनेक्ट किया तो हमारा जो वोल्टेज है वो वोल्टेज ये सभी रेजिस्टेंस में क्या हो गया, डिवाइड हो गया एज पर द वैल्यू ऑफ दैट रेजिस्टेंस. तो ये प्रॉपर्टी होता है आपके सीरीज कनेक्टेड रेजिस्टेंस का. अगर आप रेजिस्टेंस को सीरीज में कनेक्ट करोगे तो जितना वोल्टेज है उतना वोल्टेज हर एक के इसमें ड्रॉप होते जाएगा और आपका जो R3 है उसको कम वोल्टेज मिलेगा. 6 इज लेसर देन 9 राइट. तो जहां पे पहले उसको 9 वोल्ट मिल रहा था अभी उसको 6 वोल्ट मिलेगा. अभी 6 वोल्ट मिलेगा मतलब किसको 6 वोल्ट मिलेगा, तो हमारे इस सर्किट में आप देखिए यहाँ पे देखिए ये जो मोटर दिख रहा है गोल, ये गोल मोटर के बाजू में 3 रेजिस्टेंस दिख रहे हैं, रन एंड स्टार्ट. तो स्टार्टिंग कंडीशन में ज्यादा रेजिस्टेंस हमारे मोटर के सीरीज में कनेक्ट होता है तो हमारे मोटर को बेसिकली या मोटर के स्टेटर को बेसिकली कम वोल्टेज मिलता है स्टार्ट कंडीशन में. और जैसे जैसे वो धीरे धीरे रन होना शुरू होता है तो हम वो रेजिस्टेंस का वैल्यू उसके सीरीज में से हटा देते हैं और वो प्योर टोटल वोल्टेज जितना भी है हमारा सप्लाई वोल्टेज उस पे हमारा वो जो मोटर है वो रन करवाता है. इतना समझ में आया एवरीवन दैट व्हाई वी आर एडिंग रेजिस्टेंस इन सीरीज विद द स्टेटर टू रिड्यूस द वोल्टेज अक्रॉस द मोटर टर्मिनल एंड देन सब्सिक्वेंटली रिड्यूस द करंट एंड देन स्टार्ट द मोटर विदाउट हेवी इनरश करंट. सो हेवी इनरश करंट इज नथिंग बट what we are supposed to stop. Okay, moving ahead, next type is star delta starter. Now to understand star delta starter, we first understand star delta connection. Now star delta connection is like we are having a voltage is getting divided. Now how that I will explain you. Now see here you have R, B and Y, red, blue and yellow wires are there. Can you see that? Okay. Now this red, blue and yellow wires are both now connected in first in this case here as a star connection and here as a delta connection. Now if we see the value of voltage between R and B, okay, R and B, we call it as a line voltage. What is the word? Line voltage. And if we see the voltage between R and this middle point N or neutral, we phase voltage. तो आपके घर में जो सप्लाई आता है वो 230 वोल्ट का आता है और उसको फेज वोल्टेज बोलते हैं, फेज वोल्ट. ओके और जो आपके पूरे बिल्डिंग में, आपके पूरे बिल्डिंग में जो थ्री फेज सप्लाई आता है उसका जो वोल्टेज रहता है वो तकरीबन 415 वोल्ट रहता है थ्री फेज, और उसको हम लाइन वोल्ट बोलते हैं, लाइन वोल्टेज. लाइन मतलब क्या, ये वायर से ये वायर तक का वोल्टेज, लाइन वोल्टेज. और स्टार कनेक्शन में लाइन वोल्टेज और फेज वोल्टेज अलग अलग होता है. स्टार कनेक्शन में फेज वोल्टेज हमेशा लाइन वोल्टेज के कम रहता है. अभी जब वोल्टेज कम रहेगा तो डेफिनेटली हमारा लोड जो है वो कम करंट कंज्यूम करेगा क्योंकि उसके पास करंट खींचने के लिए उतना वोल्टेज नहीं है, कॉमन मैन की लैंग्वेज में अगर बात करेंगे तो. बट वेयर एज इन डेल्टा कंडीशन देयर इज नो एनी न्यूट्रल पॉइंट देयर. डू यू सी एनी न्यूट्रल पॉइंट हियर इन द डेल्टा कनेक्शन? नो राइट, डेफिनेटली नो, यू विल से नो. सो इन डेल्टा कनेक्शन द लाइन वोल्टेज is equal to phase voltage. Now because the two are same, they will be having a
higher value. Now, if the voltage value is higher, then your motor will consume or take more current because supply से voltage ज्यादा मिल रहा है. तो हम क्या करते हैं, जब motor हमें शुरू करनी है तो हम स्टार कनेक्शन में एंड डेल्टा कनेक्शन में उसको क्या करते हैं, चेंज करते हैं. तो पहला इधर भी मिस्टेक है यार, इतना मिस्टेक है ये पीपीटी में. स्टार्टिंग के टाइम पे इट इज कनेक्टेड इन स्टार कनेक्शन. इफ यू कैन सी हियर, स्टार कनेक्शन में क्या है हमारे पास, न्यूट्रल. न्यूट्रल होने की वजह से उसका वोल्टेज जो है, फेज वोल्टेज जो है वो कम रहेगा. और जब भी हमारे पास डेल्टा कनेक्शन है तो लाइन वोल्टेज एंड फेज वोल्टेज जो है वो क्या है आपका, इक्वल होगा. इक्वल होने की वजह से इट विल बी हैविंग अ मैक्सिमम वैल्यू. ज्यादा वैल्यू वोल्टेज का मिला तो आपका जो मोटर है वो क्या करेगा, इट विल कंज्यूम मोर करंट एंड बिकॉज ऑफ दैट there will be a huge inrush current. Okay, so I hope you understood this concept. So, यहाँ पे जो डायग्राम है वो डायग्राम आप ड्रॉ कर सकते हैं एंड देन दैट डायग्राम इज क्वाइट स्मॉल, तो उसका मैं आपको HD फाइल भेज दूंगा. और इवन इफ यू डाउनलोड दिस पीपीटी ऑल्सो यू कैन एबल टू सी दैट. ओके, सो दिस इज अबाउट द स्टार्टर्स. सो वी हैव सीन स्टेटर रेजिस्टेंस स्टार्टर and now rotor resistance starter, star delta starter. Now auto transformer starter, where we are adding an auto transformer. Now what is the meaning of auto transformer? I don't know whether you are knowing auto transformer or not. I don't know. How many of you have used the fan regulator at your houses? Sab log ne use kiya hai mere khayal se. अपने घर पे नहीं तो किसी और के घर पे किया होगा. तो उसका फंक्शन क्या होता है कि इनपुट में 230 वोल्ट आता है, या इनपुट में जो आपका फैन है उसके स्पीड को कम या ज्यादा करना है. बराबर, तो अभी क्या होता है कि जैसा वो आपके फैन रेगुलेटर का फंक्शन है कि इनपुट तो सेम आ रहा है, आउटपुट हमें वेरी करना है. इनपुट तो सेम आ रहा है बट आउटपुट को हमें क्या करना है, वेरी करना है. तो सिमिलर टाइप ऑफ फंक्शन जो है वो आपके ऑटो ट्रांसफार्मर का होता है. बट ऑटो ट्रांसफार्मर में एक खासियत होती है कि उसका जो सेकेंडरी होता है, सेकेंडरी वाइंडिंग के जो टर्मिनल्स होते हैं वो आपके वाइंडिंग के साथ डिटैचेबल होते हैं. जैसे कि आप आपके वो फैन के रेगुलेटर को कंट्रोल करते हैं ना घुमा के वगैरह, तो वैसे ही यहाँ पर भी सेकेंडरी वाइंडिंग के जो टर्मिनल्स है वो ऊपर नीचे या रोटेशनल इसका यूज करके हम उसको क्या करते हैं, कंट्रोल करते हैं. ओके, एंड देन वी आर हैविंग अ डिफरेंट वैल्यू एज पर द कनेक्शन वी मेड इन द ऑटो ट्रांसफार्मर. तो जनरली आप ऐसे समझ लीजिए कि ये ट्रांसफार्मर ही है बट उसमें कुछ अलग से सेकेंडरी वाइंडिंग नहीं रहता है, उसमें उसका खुद का ही वाइंडिंग रहता है, एक वाइंडिंग. और जो दूसरा वाइंडिंग है उसका जो टैपिंग है वो आप चेंज कर सकते हो. ओके, सो दैट इज व्हाट वी कॉल इट एज अ ऑटो ट्रांसफार्मर. एंड इफ यू आर यूजिंग दैट ऑटो ट्रांसफार्मर बिहाइंड द मोटर, मोटर के पहले अगर हम ऑटो ट्रांसफार्मर कनेक्ट करते हैं तो ऑटो ट्रांसफार्मर के वर्किंग के अकॉर्डिंग आप उसका जो वोल्टेज है, आउटपुट वोल्टेज, वो कम या ज्यादा कर सकते हो. और वो कम या ज्यादा करने के बाद आपके मोटर का जो वर्किंग है वो आपका वर्किंग काफी अच्छे तरीके से क्या हो जाएगा, स्मूथ हो जाएगा. और उसका जो हेवी इनरश करंट है स्टार्टिंग कंडीशन में, वो हेवी इनरश करंट को आप कंट्रोल कर सकते हैं. क्योंकि वो इतना ज्यादा हेवी करंट आने के लिए आपने उसको वोल्टेज ही नहीं दिया है उतना, क्योंकि आपने वो वोल्टेज को क्या किया है, ऑटो ट्रांसफार्मर का यूज करके कंट्रोल किया है. ओके, देन नेक्स्ट वन इज रोटर रेजिस्टेंस स्टार्टर. रोटर रेजिस्टेंस स्टार्टर इज वेरी सिंपल, दैट जैसे हमने स्टेटर में सीरीज में रेजिस्टेंस ऐड किया था वैसे हम रोटर सर्किट में रेजिस्टेंस ऐड कर रहे हैं. दैट इज द ओनली डिफरेंस. ओके, सो आई होप दिस टॉपिक इज क्लियर टू यू. एंड देर आर सम क्वेश्चंस आल्सो व्हिच यू कैन रेफर
थ्रू दिस प्रेजेंटेशन. एक पीडीएफ फाइल मैंने भेजा है आपको, ये अभी आपके साथ शेयर कर रहा हूँ मैं. हाउ मेनी ऑफ यू हैव ओपन दैट फाइल? कितने लोगों ने वो फाइल ओपन किया है? ये अगर नहीं किया है तो जाओ गूगल क्लासरूम में, पहला ही पोस्ट है वो, उसको यूज करो. उसमें फुल टाइम के स्टूडेंट्स ने बनाए हुए सभी प्रेजेंटेशंस हैं आपके टॉपिक्स के अकॉर्डिंग. तो जैसे जैसे टॉपिक्स, सिर्फ इतना फर्क है कि ये सीक्वेंस में नहीं है. ओके, सीक्वेंस में नहीं है बट इट इज अ वेरी गुड इंफॉर्मेशन. तो आपको सिलेबस का पूरा कवर हो चुका है इसमें, ठीक है? तो ये ध्यान में रखो. और इससे रिलेटेड एमसीक्यू क्वेश्चन भी अलग से निकाले हैं, तो उसको भी थोड़ा आप गो थ्रू करो. ओके, तो उससे भी आपको थोड़ा क्या हो जाएगा, आसानी हो जाएगा पढ़ाई करने के लिए. तो इसको आपको क्या करना है, यू हैव टू गो थ्रू इट, यू हैव टू स्टडी इट. ओके, और आज का अटेंडेंस कैसे देने का है पता है आपको? डू यू नो हाउ टू मार्क योर अटेंडेंस? सेम अटेंडेंस शीट सर. हां, पता है क्या? 5th मार्च पोस्ट. हां यस, क्लास वर्क में जाने का अटेंडेंस लिंक दिया है. अटेंडेंस लिंक पे क्लिक करने का, एक तो व्यू मटेरियल पे क्लिक करो एंड देन देयर इज अ फॉर्म, वो फॉर्म पे क्लिक करो एंड देयर इज योर अटेंडेंस. ठीक है, तो ये अटेंडेंस फिल करो एंड देन यू कैन लीव द मीटिंग. ओके, सो आज के लिए इतना ही. जो लोग बाद में आए हैं, कोशिश करो आप 6:15 आने का कोशिश करो. सिर्फ अटेंडेंस के टाइम पे मत आओ, 43 स्टूडेंट्स आर देयर. ओके, सो बाकी जो आपको स्टडी मटेरियल दिया है उसका अच्छे से इस्तेमाल करो. आप ट्रैवल कर रहे हो या आप किधर भी कुछ भी थोड़ा भी टाइम पास कर रहे हो, मोबाइल पे ही हो तो मोबाइल पे भी आप स्टडी कर सकते हो इस सब पीपीटीज के. ओके, सिर्फ आपको क्या करना है, वो पीडीएफ को ओपन करना है. पीडीएफ को ओपन करके वो टॉपिक के सामने दो लिंक है, एक लिंक है आपका पीपीटी का जिसमें 4-5 पेज का ही पीपीटी है, ज्यादा लंबा चौड़ा पीपीटी बनाना ही नहीं है, सिर्फ 4-5 पेज का पीपीटी है, उसमें वो टॉपिक अच्छे से कवर हो रहा है. ओके, तो आज के लिए इतना ही. यू कैन लीव द मीटिंग एंड सबमिट योर अटेंडेंस. जो लोग लेट आए हैं उनके लिए बता रहा हूँ कि ज्वाइनिंग स्टार्टिंग से करो, स्टार्ट लेक्चर से. तभी सिर्फ 10-12 लोग रहते हैं, 20 लोग रहते हैं, ऐसे 43-53 लोग बाद में आते हैं. ठीक है, तो स्टार्टिंग से रहा करो, साथ में सीखो अच्छे से, होमवर्क करो. आज के लिए इतना ही, बाय बाय. Okay, before that, let's stop.